काल भैरव बाबा के दर्शन करने चलते हैं, जिन्हें काशी का कोतवाल कहा जाता है। काल भैरव मंदिर विश्वेश्वरगंज में है, जो कि काशी विश्वनाथ मंदिर से 2 किलोमीटर दूर है। रात के समय वाराणसी शहर में काफी रौनक है, वह चहल पहल है। भगवान शिव के रौद्र रूप काल भैरव ने जब ब्रह्मा जी का सिर काट दिया था, तब उन्हें ब्रह्म हत्या का दोष लगा था। इस दोष से मुक्ति पाने के लिए वह तीनों लोकों में घूमे, परंतु उन्हें मुक्ति नहीं मिली। तब भगवान शिव ने उन्हें काशी जाने का आदेश दिया, वहीं तुम्हें मुक्ति मिलेगी, ऐसा कहा। तब काल भैरव के रूप में स्वयंभू प्रकट हुए। वह शिव की नगरी में कोतवाल बन वहीं रहने लगे। भैरवनाथ चौराहा से काफी करीब है ये मंदिर। बनारस में आने वाला कोई भी अधिकारी सबसे पहले इनका दर्शन करता है। बिना इनके दर्शन के बिना कोई काम शुरू नहीं।
बटुक भैरव जी के दर्शन करके कामाख्या माता के मंदिर में चलते हैं। उत्तर भारत का इकलौता मां कामाख्या का जागृत मंदिर, त्रेता युग में हुई थी इस मंदिर की स्थापना। पूरी दुनिया में मात्र 2 ही मंदिर हैं जहां माता यंत्र पर विराजित हैं। एक कामाख्या देवी मंदिर आसाम और एक कामाख्या देवी वाराणसी। मां कामाख्या का मंदिर बटुक भैरव मंदिर से बहुत समीप है, आप पैदल जा सकते हैं। अंबुवाची योग पर्व पर मंदिर 3 दिन के लिए बंद रहता है। पूजा अर्चना भी बंद रहती है। यह पर्व हर वर्ष जून में तिथि अनुसार आद्रा नक्षत्र में मनाया जाता है। मंदिर में माता का विग्रह श्री महामुद्रा यंत्र के रूप में स्थापित है। माता जी के गर्भगृह के अंदर काशी के अष्ट भैरव में से एक श्री क्रोधन भैरव कामाख्या मां के मंदिर में परिक्रमा करते हैं। मंदिर में श्री कृष्णेश्वर ज्योतिर्लिंग, श्री धनंजय कूप, श्री प्रत्यगिरा देवी, श्री जीवित समाधि, श्री अखंड धूम आदि देवता विराजमान है। श्री भद्रकाली, श्री हनुमान जी, श्री 64 योगिनी जी का विग्रह स्थापित है।